दीदी, ओ दीदी। हाँ बोलो। आप किधर हो? मैं यहाँ बेडरूम में बैठ रही हूँ। टिंग टोंग। दीदी कोई आया है। हाँ मैं देखती हूँ, रुको। वो पार्सल आया है ना? हाँ, थैंक यू। दीदी। हाँ बोलो। क्या है? एक पार्सल आया है। किसके लिए? तुम्हारे लिए। वाह! ये टॉय है। मैं आपको अनबॉक्स करके दिखाती हूँ। तो आज मैंने लाया है ये नया टॉय, सो लेट्स अनबॉक्स इट। तो ये रहा। तो इसको हमें मतलब ऐसे घुमाना है। बहुत अच्छा फ्लावर बन जाता है और फिर ऐसे करना है। इसका नाम है कैंडी फ्लावर। और तुम करो। हमसे होगा या दीदी? नहीं होगा तुमसे ना हो पाएगा।